बुलेटिन के आगाज़ में बताएं कि एशिया कप सुपर 4 के अहम मैच में भारत ने पाकिस्तान को 6 विकेटों से शिकस्त दे दी है। भारत ने 172 रन का हदफ 18.5 ओवर्स में 4 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्रा ओवर्स में 5 विकेटों पर 171 रन बनाए। साहबजादा फरहान ने 45 गेंदों पर 58 रन के साथ नुमाया रहे। साइम अयूब और मोहम्मद नवाज ने 21 रन बनाए। भारत की जानिब से अभिषेक शर्मा ने 74 रन स्कोर किए, जबकि शुभमन गिल ने 47 रन की इनिंग खेली। पाकिस्तान की जानिब से हारिस रऊफ ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया, जबकि अबरार अहमद और फहीम अशरफ के हिस्से में एक विकेट आई। पाक भारत सनसनीखेज मैच के दौरान हारिस रऊफ और अभिषेक शर्मा के दरमियान गर्मा गर्मी हो गई। हारिस रऊफ के ओवर की पहली गेंद पर भारतीय ओपनर शुभमन गिल ने 142 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आने वाली गेंद को मिड विकेट की जानिब शॉट खेलकर चौका लगा दिया। इस शॉट के बाद हारिस रऊफ और भारतीय बैटर अभिषेक शर्मा के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ, जिस पर अंपायर को मुदाखलत करना पड़ी। मैच के दौरान दोनों खिलाड़ियों के दरमियान मुसलसल नजरें मिलती रहीं और माहौल में कशीदगी बढ़ती गई। दोनों टीमों के सपोर्टर्स ने अपने अपने खिलाड़ी को सपोर्ट करते हुए जोरदार नारे लगाए। कराची मेमनकोट में कातिल होने वाले 3 ख्वाजा सराओं की शिनाख्त हो गई है। पुलिस के मुताबिक मकतूलों में मोहम्मद जेल, एलेक्स और रियासत के नाम से हुई है। ख्वाजा सराओं की तंजीम ने तीनों हलाक अफराद की शिनाख्त एनी, अस्मा और समीना के नाम से की है। मोहम्मद जेल आला तालीम याफ्ता, 7 साल कबल शादी हुई थी और इसके 2 बेटे और 1 बेटी है। ख्वाजा सराओं को गोलियां मारकर कत्ल किया गया था। 2 ख्वाजा सराओं को सीने पर जबकि 1 को सर पर गोली मारी गई। SSP मलिक अब्दुल खालिक पीरजादा का कहना है कि जाए वक़ुआ से पर्स, टिश्यू पेपर्स और दीगर सामान भी मिला है। ख्वाजा सराओं ने कत्ल के खिलाफ जिना अस्पताल के बाहर एहतजाज किया। वज़ीर आला सिंध ने वाक़े का नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली है। कराची में सुई सदरन गैस का गैस चोरी के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। जिला मलीर के शाह लतीफ़ टाउन में 3 मुकामात पर छापे। 2000 गैर कानूनी घरेलू कनेक्शन मुनक़्क़द किए गए। शेदीगोट से कोरंगी और लांधी इंडस्ट्रियल एरिया को गैस फराहम की जा रही थी। सुई सदरन की 20 इंच की पाइपलाइन से 2 इंच की पाइपलाइन को जोड़कर गैस चोरी की जाती थी। पहले मरहले में यार मोहम्मद गोट फेज़ 2 में 450 मकानात को गैर कानूनी तौर पर गैस की फराहमी मुनक़्क़द की गई। दूसरे मरहले में समू गोट में गैस के 1000 गैर कानूनी कनेक्शंस काटे गए। तीसरे आखिरी मरहले में समर गार्डन में 600 गैर कानूनी कनेक्शंस को ख़त्म किया गया। तीनों मकामात पे गैस चोरी में मुलविस माफिया के खिलाफ FIR का इंदराज भी किया गया है। रहीम यार खान में मुस्लिम लीग नून की क़यादत के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। कार्य सरकार में मुदाखलत का इल्ज़ाम साबिक MNA और साबिक MPA समेत 100 अफराद नामजद किए गए हैं। मुकदमा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल इरफान अनवर की मुद्दत में दर्ज किया गया। मतन के मुताबिक मुसल्लह अफराद ने म्यूनसिपल कमेटी दफ्तर पर धावा बोला और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल और अमले को कई घंटे यरगमाल बनाए रखा। सरकारी रिकॉर्ड और दफ्तर में तोड़फोड़ की गई। मुसल्लह मुलज़मान ने कत्ल समेत संगीन नताइज की धमकियाँ भी दी। लाहौर के जिना अस्पताल और अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की पैथोलॉजी लैब में कमीशन की खातिर इंसानी जानों से खेलने का इंकशाफ किया गया है। ABN न्यूज़ की तहकीकाती रिपोर्ट ने लैब में होने वाले संगीन जराइम को बेनकाब कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक लैब में इस्तेमाल होने वाली ब्लड कल्चर वाइल्स डबल एक्सपायर निकली और 2022 में ज़ायदुल मयाद होने वाली वाइल्स पर जाली स्टिकर लगाकर 2025 की एक्सपायरी जाहिर की गई है। ये वाइल्स दोबारा एक्सपायर हो चुकी थी मगर मरीजों को मुसलसल दी जा रही थी। महकमा सेहत की हिदायत पर अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज ने 5 रुकनी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। 3 रोज़ में इंक्वायरी रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया गया है। नाज़रीन आगे बढ़ें और आपको बताएं कि मोटरवे M5 पर अब तक 13 पॉइंट्स डैमेज हो चुके हैं। मजीद 4 से 5 पॉइंट्स डैमेज होने का खदशा है। मोटरवे पुलिस के मुताबिक M5 सैलाब की वजह से ताहाल बंद है, जबकि ट्रैफिक को मुतबादिल रास्तों से गुजारा जा रहा है। शाह शम्स इंटरचेंज से कौमी शाहराह की तरफ ट्रैफिक जा सकती है। ओज शरीफ इंटरचेंज से दोबारा मोटरवे M5 पर सफ़र कर सकते हैं, जबकि सखर से मुल्तान M5 पर ओज शरीफ इंटरचेंज कौमी शाहराह पर सफ़र किया जा सकता है और शेरशाह इंटरचेंज से दोबारा मोटरवे M5 को ज्वाइन किया जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि मसला कश्मीर के हल के बगैर भारत से कोई बातचीत नहीं हो सकती। कश्मीर की कुर्बानियाँ रायगाह नहीं की जाएंगी। अगर कोई समझता है कि कश्मीर के बगैर ताल्लुकात उस्तवार हो सकते हैं तो वो अहमकों की जन्नत में रहता है। हम बराबरी की बुनियाद पर भारत से बातचीत करना चाहते हैं। हम चाहें या ना चाहें क़यामत तक खिते में हमसाए हैं। अमन से रहना है या झगड़ा
جھگڑالو پڑوسیوں کی طرح یہ ہم پر منحصر ہے۔ پاکستان کا پہلگام واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بھارت کو پہلگام واقعے پر صاف شفاف تحقیقات کی بار بار پیشکش کی ہے، لیکن اس کے باوجود 6 مئی کو دشمن نے پاکستان پر حملہ کر کے 54 بے گناہ لوگوں کو شہید کیا۔ مساجد کو شہید اور دیگر مقامات پر حملے کیے گئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے جنگ کو بہترین انداز میں لیڈ کیا۔ دشمن کو چند گھنٹوں میں ہی اپنے انجام کا اندازہ ہو گیا تھا۔ اعلیٰ ترین ٹیکنالوجی سے بھارتی ریلوے کا نظام درہم برہم کر دیا۔ پاک فرضیہ کے شاہینوں نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور ایک ہی جھٹکے میں دشمن کے 6 جہاز زمین بوس کر دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کے خلاف جنگ میں پوری قوم نے یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ وہ لندن میں سمندر پار پاکستانیوں کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ خبر دیں کہ فرانس میں رنگ برنگے کبوتروں نے رنگ بکھیر دیے ہیں۔ فرینڈ کلب پیرس کے زیر اہتمام ہونے والی بی بی پیجن کپ اختتام پذیر ہو گئے ہیں اور پیرس کے نواحی علاقے پیری فیٹ کے فضا میں چھوڑے گئے نایاب کبوتروں نے سینکڑوں کلومیٹر کا سفر طے کر کے تیزی سے واپسی کی۔ ریس کے دوران بیشتر نایاب کبوتر شائقین کے توجہ کا مرکز رہے۔ تقسیم انعامات کی تقریب میں بانی کبوتر بازی فرانس چودھری ریاست خان نے جیتنے والے ملک عبدالرحمان کو پہلی پوزیشن پر ٹرافی اور نقد انعام دیا۔ دوسری پوزیشن بلال بھٹی جبکہ تیسری پوزیشن چیما ویر نے اپنے نام کیا، جبکہ اس موقع پر استاد محمد اشرف عرف اچھی پہلوان کنجاہی نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں شریک دیگر کھلاڑیوں ٹیموں میں بھی انعامات تقسیم کیے گئے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔